गाइस आज हम पानी की भरी बोतल में रॉकेट को जला कर देखते हैं। पहले हम एक बहुत बड़ी पेटी में बहुत सारे अलग अलग पटाखे भरकर आग लगा देते हैं। सच में बवाल होने वाला है, देखते रहना। और जैसे ही इसमें आग लगाई सच में मजा ही आ गया। चलिए हम एक हेलीकॉप्टर के ऊपर रॉकेट बांधकर जलाते हैं। मैं रॉकेट को सेट करता हूँ, तब तक आप अपने प्यारे हाथों से एक लाइक कर दीजिए। और जैसे ही हमने इसमें आग लगाई सच में मजा ही आ गया। चलिए हम अंडरग्राउंड बॉम्ब को फोड़ कर देखते हैं। आप अपने फोन को दूर रखिए, कहीं उसमें आग न लग जाए। और जैसे हमने बॉम्ब को इसके अंदर जलाया मजा ही आ गया। पर अब तो दिल थाम लीजिए, क्योंकि हम कांच की बोतल में बहुत सारी तीली भरकर आग लगाने वाले हैं। इस काम में बहुत मजा आने वाला है। और जैसे ही हमने आग लगाई देखा बोतल किस तरह लावा उगल रही है। चलिए हम बोतल के अंदर रॉकेट को आग लगाते हैं। मैं इसमें आग लगाता हूँ, तब तक आप अपने पिता का नाम कमेंट में गर्व से लिख दीजिए।